yesterday we have completed up to Khilafat and non-cooperation movement here. And the non-cooperation movement started in 1921. What it was not successful. There were many reasons. Okay, and this movement, Khilafat plus non-cooperation movement, spread in many parts of the country. No doubt, Mahatma Gandhi, he wanted to start a broad-based movement that should started in each and every state. What some of the people, he took the meaning of non-cooperation movement in their own way. Some misunderstood the name of non-cooperation, and then we have discussed about the participation of different groups. This is divided into two parts: participation in the cities and participation in the forest, or you can say countryside. Countryside means countryside. जब भी हम बात करते हैं, तो means village areas, forest, peasants. So when we will write about the participation in the towns, then we have to explain the middle class participation. City people, lawyers, teachers, how people they entered the liquor shops, and their main motive was not to cooperate and not to give any profit on the economic front to the British government, so that they should face loss on large scale. That's why. And then participation of different groups in the countryside. Like three main topics we have covered in this. Number one, participation of peasants in the Awadh. Then we have discussed about the participation of tribals in the Gudam Hills, Andhra Pradesh. After that, we have discussed about the plantation workers, Assam, the condition of those. So in Awadh, the Awadh Kisan Sabha and many farmers, peasants, they were fed up from the rich landlords. And they started their revolt against high revenue. They refused to pay high revenue. They attacked on the houses of landlords. And to somehow, we can say that this non-cooperation movement turned violent for them. But Mahatma Gandhi or Congress party was not interested to support these kind of peasants who were attacking on the rich landlords in this non-cooperation movement. But still many peasants, they participated. According to them, they participated in non-cooperation movement. According to them, not to cooperate with the Britishers means not to cooperate with the landlords who were imposing high taxes on or high revenue upon them, because they thought that orders have been given by the British government to rich landlords. Then second, we have discussed about the that is Gudam Hills, Andhra Pradesh, tribals revolt. Tribals revolt was against forest laws, because in our country many forests were reserved and some were protected. In reserve areas, 100% entry was banned. But in protected areas, forest people or tribal people could enter, but with the permission of, they needed some kind of pass or permission, and they had to pay taxes on each and every animal they grazed in these protected land. They could acquire fuel, vegetables, fruits, or forest produce from these protected areas, but they had to pay taxes. This was against their customary rights, because earlier their generations, they were living from the last generations there, and forest areas se kuch bhi lene ke liye unko kisi bhi tarah se koi fees ya fine pay nahi karna padta tha. But still now when forest laws were enacted in our country, then their life totally changed, and many tribals, they turned criminals, they entered in the forest areas. According to them, non-cooperation movement means to enter in the forest areas, to break forest laws, attack on forest guards, and this way they participated, according to them, in non-cooperation movement, because unko lagta tha ki Gandhi Raj ka matlab, Swaraj ka matlab kya hai, that they had total control on the forest areas. Clear? And first jo hai, usme aapne yaad rakhna hai Baba Ramchandra Sanyasi, he led these peasants. And second में आपने याद रखना है ट्राइबल लीडर अलूरी सीताराम राजू का कॉन्ट्रीब्यूशन. ही ऑल्सो मोटिवेटेड मैनी ट्राइबल्स नॉट टू ड्रिंक, एंड इवन ही ऑल्सो इंसिस्टेड मैनी पीपल टू
by Khadi Swadeshi items. And third, he was considered by the tribals as God saviors of society. So many people, they had a full faith on the activities of Alluri Sitaram Raju. But later on in 1924, he was captured and executed by the British government. Okay. Then third, Assam plantation movement, Assam plantation workers. The struggle of Assam plantation, that is against the law that was passed in 1859, that was called Inland Emigration Act. According to that, these plantation workers, they signed a contract that they will not leave the plantation areas for 5 years or more than that. What, when they signed a contract, after that, they were exploited, they were not given wages, their conditions were not proper, they were not given proper food, and thus they fed up, and very harsh, you can say, climate they had to face, and no facilities were given by the government. So that's why many decided to leave, but they couldn't. But when they heard about the non-cooperation movement, according to them, Gandhi Raj means that to leave the, or to leave, to break the contract and to leave the plantation areas. And many plantation workers, they left the plantation areas, but many were arrested, many were captured, many were given punishment, many sent to jail. According to them, non-cooperation movement means not to sign, not to follow the terms of contract signed with British government. So that was all about the different groups participated in the non-cooperation movement. ये सारे अपने groups जो हैं, separate आपने learn करने हैं, ठीक है? अब इसके बाद, I have told you that Mahatma Gandhi's view was only to follow non-violence. What some of the, you can say, movements in some of the parts, this movement turned turned violent. ठीक है, तो ऐसे में महात्मा गांधी जी ने, दे डिसाइडेड टू कॉल ऑफ, कॉल ऑफ का मतलब होता है वापस ले लेना, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, कॉलिंग ऑफ नॉन कॉपरेशन मूवमेंट. क्या इसका रीजन था, वाई महात्मा गांधी जी कॉल्ड ऑफ नॉन कॉपरेशन मूवमेंट? ठीक है, तो इसके लिए अपने ईयर याद रखना है 1922. दिस इंसिडेंट, चोरी चोरा incident, ये place है गोरखपुर उत्तर प्रदेश. चोरी चोरा एक प्लेस का नेम है, डिस्ट्रिक्ट गोरखपुर इन, स्टेट का नेम है उत्तर प्रदेश. ठीक है, तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट ज्यादा इयर्स तक कंटिन्यू नहीं रह पाई. अब यहाँ पे क्या हुआ, इन दिस प्लेस सम ग्रुप ऑफ पीपल दे टर्न्ड वायलेंट. A non-cooperation movement, according to them, not to cooperate means to attack on the police. जो police उस time period में इनके ऊपर जो है वो control कर रही थी, तो at that time police station was burned by the crowded mob. Crowded mob का मतलब है कुछ Indians जो थे, उन्होंने क्या किया, British police officers, यानी कि 22 policemen were killed in this चोरी चोरा फायर इंसिडेंट. पुलिस स्टेशन जो है वो जला दिया गया, एंड ड्यू टू दिस महात्मा गांधी, ही वाज शॉक्ड, एंड दैट्स व्हाई ही कॉल्ड ऑफ नॉन कॉपरेशन खिलाफत मूवमेंट. ठीक है, बिकॉज उनका ये मानना था. अब रीजन क्या है, व्हाई ही कॉल्ड ऑफ, फर्स्ट रीजन आपने बताना है इंसिडेंट चोरी चोरा. ठीक है, सेकेंड आपने बताना है दैट आफ्टर कॉलिंग ऑफ नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, they decided to train satyagrahis. उनका ये मानना था कि जो सत्याग्रहीज हैं, they are not able to understand the meaning of non-cooperation और सत्याग्रह. यानी कि उनका ये मानना था कि जो सत्याग्रह का real meaning है, non-cooperation का जो real meaning है, वो लोगों तक properly नहीं पहुंचा है. So that's why they wanted to train satyagrahis to understand the meaning of non-violence. ठीक है, third, why non-cooperation movement you can say couldn't spread in all the different parts, and why it was not succeeded, kyun ye successful nahi ho pai, because now people were fed up from the movements. Yani ki ab dekho 1916, 1917, 1918, 1919, theek hai, lagatar satyagrahs jo hai wo start ho rahe the, fir 1921, 1922, now some people they wanted to choose some different kind of way. ठीक है, और इनमें से कुछ लोगों ने क्या डिसाइड किया,
टू फॉर्म अ पॉलिटिकल पार्टीज. पॉलिटिकल पार्टीज उन्होंने डिसाइड किया कि दे विल फॉर्म पॉलिटिकल पार्टीज एंड बाय कंटेस्टिंग इलेक्शंस, कि वो इलेक्शंस में जीत कर अपनी जो डिमांड्स हैं, अपनी जो प्रॉब्लम्स हैं, दे विल ट्राई टू फॉरवर्ड दीज डिमांड्स बाय इलेक्टिंग देमसेल्व्स इन द काउंसिल इलेक्शंस. ठीक है, अगेन आई एम रिपीटिंग, चोरी चोरा इंसिडेंट नंबर वन, दिस इज द मेन रीजन वाई नॉन कॉपरेशन मूवमेंट बाय महात्मा गांधी जी कॉल्ड ऑफ, बिकॉज ऑफ चोरी चोरा इंसिडेंट. दैट मूवमेंट टर्न्ड वायलेंट एंड 22 पुलिसमैन वर किल्ड इन दिस फायर इंसिडेंट. ओके, अगर ये क्वेश्चन आता है व्हाई नॉन कॉपरेशन मूवमेंट वाज नॉट सक्सेडेड ऑन लार्ज स्केल, फिर आपने ये भी बताना है, साथ में आपने बताना है दैट मेनी पीपल दे टुक द रॉन्ग मीनिंग ऑफ नॉन कॉपरेशन इन देयर ओन वे, अकॉर्डिंग टू देम गांधी राज मीन्स नॉट टू कॉपरेट एंड दे यू कैन से स्टार्टेड ब्रेकिंग द रूल्स एंड रेगुलेशंस. लाइक फॉर एग्जांपल, फिर आपने बता देना है दैट मेनी पीजेंट्स दे अटैक्ड ऑन द लैंडलॉर्ड्स स्टोर हाउसेस, मेनी प्लांटेशन वर्कर्स दे ट्राई टू ब्रेक द कॉन्ट्रैक्ट, then many tribals and forest people they entered in the protected areas and they broke forest laws and many people they turned violent in the Uttar Pradesh Gorakhpur district also. So when Mahatma Gandhi he heard all these news, so he was not satisfied the way people they were participating, so that's why they started call of this movement. Number two, they wanted to train satyagrahis. They wanted to explain the real meaning of satyagrahis and non-cooperation to them because वो नहीं चाहते थे कि लोग किसी भी तरह से violent activities करें. And number three, people were fed up from the non-cooperation, you can say different movements, because लगातार 1916 से लोग movements में participate कर रहे थे और उनको लग रहा था कि कोई भी result जो है वो नहीं निकल रहा. इसके लिए वो कुछ और वे आउट निकालना चाहते थे. एंड इनमें से कुछ जो कांग्रेस के जो कुछ लीडर्स थे उन्होंने क्या किया, अलग पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो बनाई. इसमें से एक एग्जांपल है सेम ईयर याद रखना, ठीक है, 1922 सी आर दास एंड मिस्टर मोतीलाल नेहरू. दे फॉर्म स्वराज पार्टी. अल्टीमेटली देयर मोटिव वॉज नॉट टू पार्टिसिपेट इन द मूवमेंट्स, बट दे वॉन्टेड टू कंटेस्ट काउंसिल इलेक्शंस. इनका ये मानना था कि पॉलिटिकल पार्टीज बनाकर इलेक्शंस में जीत कर अपनी डिमांड्स जो हैं वो ब्रिटिशर्स के सामने प्रेजेंट की जाए. इन काउंसिल इलेक्शंस के बारे में जब ब्रिटिशर्स ने हमारी कंट्री में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट पास किया था, ये याद रखना, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट कब पास हुआ था हमारी कंट्री में, 1919, तो उसमें काउंसिल इलेक्शंस के बारे में गवर्नमेंट ने कहा था कि काउंसिल इलेक्शंस में इंडियंस को जो है वो पार्टिसिपेशन मिल सकती है. तो नाउ सी आर दास एंड मोतीलाल नेहरू ही फॉर्म्ड अ डिफरेंट पार्टी अदर देन कांग्रेस पार्टी, स्वराज पार्टी, एंड देयर मोटिव वॉज टू कंटेस्ट इलेक्शंस and to win the elections and to you can say brought all the demands in front of the British government in their own way. Clear? To ye tha 1922 ka time period, council elections mein aakar wo movement se alag kuch different jo hai wo karna chahte the. Theek hai, to 1922 ke baad ab fir hamari ek aur movement hai jo humne padhi thi, salt march, civil disobedience movement 1930. Lekin इन बिटवीन हमारी कंट्री में और भी बहुत से जो हैं वो डिफरेंट प्लेसेस पे डिफरेंट जो हैं वो एक्टिविटीज हुई. नाउ वी विल डिस्कस दोस. अब हमने टाइम पीरियड पढ़ना है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के बीच का टाइम पीरियड, ठीक है, 1922 से लेकर 1930 का टाइम पीरियड. इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में वर्ल्ड वाइड सिचुएशन क्या थी, इंडिया के सिचुएशन क्या थी. 1922 के बाद ऑल ओवर द वर्ल्ड हम ये कह सकते हैं कि इकोनॉमिक डिप्रेशन कब होता है, जब बिजनेस में लॉस होता है और हर कंट्रीज जो हैं वो कोई ना कोई इंडस्ट्रियल सेक्टर या एग्रीकल्चर सेक्टर में लॉस जो है वो फेस कर रही थी. तो ये पर्टिकुलर टाइम पीरियड जो था वो 1926 ऑनवर्ड एक ग्रेट ईयर जो है वो सबसे ज्यादा इसका इम्पैक्ट कौन से ईयर में देखा गया,
मतलब 1926 से ये स्टार्ट हो गया था, लेकिन सबसे ज्यादा इसका ग्रेट इम्पैक्ट कब देखा गया, 1929 ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन। ये जब हमने 9th में राइज ऑफ हिटलर किया था उसमें भी हमने ये पढ़ा था, डिप्रेशन यूएसए, उसके बाद जर्मनी में स्प्रेड हुआ था, यूएसए में शेयर मार्केट क्रैश हो गई थी, है ना, तो उसमें यूएस जो बैंक्स थे वो कोलैप्स हो गए और इसमें क्या हुआ, यूएसए का इम्पैक्ट पड़ा जर्मनी के ऊपर। तो अब हमने इंडिया का भी पढ़ना है कि डिप्रेशन के टाइम पर में इंडिया की कंडीशन क्या थी। इंडिया में उस टाइम पीरियड में ऑल ओवर द वर्ल्ड सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आ रही थी एग्रीकल्चरल प्राइसेस, एग्रीकल्चरल जो गुड्स उनके जो प्राइसेस जो थे दीज वर वेरी लो, जैसे वीट राइस पल्सेस, इंटरनेशनल मार्केट में वीट राइस पल्सेस ये एग्रीकल्चर जो गुड्स थी इनके प्राइसेस बहुत लो थे। ठीक है, अब प्राइसेस कम होगा तो इनका एक्सपोर्ट भी नहीं होगा। एक्सपोर्ट का मतलब है कि उस टाइम पीरियड में हमारी कंट्री से दूसरी कंट्रीज में किसी भी तरह से इनका एक्सपोर्ट जो है वो बंद हो गया, क्योंकि वर्ल्ड वाइड पूरे कंट्री में सिचुएशन क्या थी या इंटरनेशनल मार्केट में सिचुएशन क्या थी, हर कंट्री अपने एक्सपोर्ट को बंद कर रही थी, क्योंकि एक्सपोर्ट करने से उनको पेमेंट करनी पड़ेगी और हर गवर्नमेंट जो है वो फाइनेंशियल क्राइसिस फेस कर रही थी। ठीक है, तो इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में एक्सपोर्ट जो है वो कम हो गया। एक्सपोर्ट कम हुआ तो इसका सबसे ज्यादा लॉस जो है उसको फेस करना पड़ा फार्मर्स को, क्योंकि जब इनकम ही नहीं होगी, इनकम नहीं हो गए तो नो रेवेन्यू, रेवेन्यू कहां से पे करेंगे, इनकम नहीं होगी तो रेवेन्यू भी नहीं पे कर पाएंगे। तो ये मेन जो है वो चेन आपने याद रखनी है दैट ड्यूरिंग द डिप्रेशन ईयर्स इंटरनेशनल मार्केट एग्रीकल्चर प्राइजेस गुड्स दैट बिकेम दैट डिक्रीज्ड एंड दिस लेड टू यू कैन से एक्सपोर्ट ऑफ दीज आइटम्स बिकेम वेरी लेस और लो। एंड इसके कारण क्या हुआ, जब एक्सपोर्ट लो हो गया, लेस हो गया, तो फार्मर्स को लॉस हुआ, फार्मर्स को लॉस होगा तो ऑटोमेटिकली दे विल नॉट बी एबल टू पे द रेवेन्यू टैक्सेस टू द ब्रिटिश गवर्नमेंट। अब जब ब्रिटिश गवर्नमेंट को टैक्स नहीं मिलेंगे, ब्रिटिश गवर्नमेंट उनकी अपनी गवर्नमेंट तो नहीं थी, गवर्नमेंट तो फॉरन थी, अगर अपनी गवर्नमेंट होती तो फार्मर्स के लिए फैसिलिटीज प्रोवाइड करती, लेकिन फॉरेन गवर्नमेंट थी सो दैट्स व्हाई दे एक्सप्लॉइटेड अ लॉट। और इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में अगर फार्मर्स ने रिफ्यूज कर दिया रेवेन्यू पे करने से तो दे वर एक्सप्लॉइटेड, उनको एक्सप्लॉइट किया गया। ठीक है, ऐसे ही कुछ स्टोरीज आपने, मूवी है लगान, ये आमिर खान की मूवी है लगान, जिसमें जस्ट एक एग्जाम्पल बताया गया है कि क्रिकेट मैच खेला गया इंडियन फार्मर्स और ब्रिटिश गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के साथ, जिसमें इंडियंस जो हैं वो क्रिकेट जीत जाते हैं और उनकी कंडीशन क्या होती है कि उनका रेवेन्यू जो है वो माफ कर दिया जाए। तो लगान मूवी में बहुत अच्छी तरह से उस टाइम के बारे में बताया गया है। ठीक है, तो ये पर्टिकुलर टाइम पीरियड था जिस टाइम पीरियड में फार्मर्स को बहुत लॉस हो रहा था, क्योंकि हम डिस्कस कर रहे हैं फार्मर्स की प्रॉब्लम्स, मूवमेंट 1922 यानी कि उसको कॉल ऑफ कर लिया गया, और उसके बाद टाइम पीरियड 22 के बाद टाइम पीरियड था ये सारा, यानी कि CDM से पहले, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट से पहले इस तरह की कंडीशन जो है वो लोग फेस कर रहे थे, और ऊपर से उनके ऊपर टैक्सेस लगाए जा रहे थे। एक तरफ तो फार्मर्स जो हैं वो दे वर नॉट एबल टू पे द रेवेन्यू एंड द पीपल दे हैड टू पे टैक्सेस, उनको टैक्स हाई टैक्सेस जो है वो उनको पे करने पड़ रहे थे। ठीक है, तो इसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड में हमारी कंट्री में एक कमीशन भेजा गया, जिस कमीशन को कहा जाता है साइमन कमीशन। तो यहां पे हम पढ़ेंगे साइमन कमीशन, साइमन कमीशन जो था ये कौन से ईयर में बना, इट वॉज फॉर्म इन द ईयर 1927 में ये कमीशन बना। ठीक है, और जिस टाइम पीरियड में ये कमीशन बना ब्रिटेन में बना था, तो वहां पे गवर्नमेंट कौन सी गवर्नमेंट थी, उस गवर्नमेंट को क्या बोलते हैं, टॉरी गवर्नमेंट। इस कमीशन में टोटल कितने मेंबर्स थे, 7 मेंबर्स इंक्लूडिंग सर जॉन साइमन, जिनका नेम के ऊपर इस कमीशन का नाम पड़ा साइमन कमीशन, सर जॉन साइमन। इस कमीशन का नेम, इसको साइमन कमीशन भी कहते हैं, और इंडियन स्टैचुरी, स्टैचुरी जो है कमीशन भी कहा जाता है इसको,
कमीशन वॉज फॉर्म्ड इन 1927 और अल्टीमेटली इस कमीशन का मेन जो है वो मोटिव क्या था, टू इम्प्रूव 1919 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, यानी कि जो 1919 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट बनाया गया था उसको, उसमें कुछ रिफॉर्म्स उसको चेंज करना और उसमें कुछ रिफॉर्म्स लेकर आना, ठीक है, ताकि जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे, रैलीज कर रहे थे इंडिया में, ब्रिटिश गवर्नमेंट की रूट्स को कैसे जो है वो स्ट्रॉन्ग किया जाए, ताकि नए एक्ट्स यानी कि जो नया 1919 में जो एक्ट बना था इसमें रिफॉर्म्स किए जाएं, कुछ चेंजेस किए जाएं, चेंजेस मतलब कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस किए जाएं, कुछ रिफॉर्म्स किए जाएं, सजेशंस देने के लिए यहाँ पे आए थे। अब जब साइमन कमीशन हमारे कंट्री में, जब लोगों को पता लगा कि साइमन कमीशन इज कमिंग और ईयर नेक्स्ट ईयर मींस 1928, पहले इन्होंने वहां पे सारा जो है वो सर्वे किया, एंड व्हेन दिस कमीशन यानी कि दीज मेंबर्स इंक्लूडिंग सर जॉन साइमन दे केम इन इंडिया, दे वर नॉट वेलकम, उनको प्रॉपर वेलकम नहीं किया गया। लोगों ने पहले डिसाइड कर लिया, मतलब उस टाइम पे मैं दो मेन पार्टीज याद रखना, कांग्रेस पार्टी एंड मुस्लिम लीग, बोथ मींस बोथ हिंदू एंड मुस्लिम्स टुगेदर दे वर अगेंस्ट दिस साइमन कमीशन। मेन लीडर कौन थे, लाला लाजपत राय एंड ऑल द पीपल हु वर अगेंस्ट दिस साइमन कमीशन। क्यों अगेंस्ट थे, बिकॉज देयर डिमांड वॉज दैट ऑल द मेंबर्स वर ब्रिटिशर्स, यानी कि इस कमीशन के सारे मेंबर्स ब्रिटिशर्स थे, नो इंडियन वॉज थे। अगर कोई इंडियन नहीं होगा, यानी कि कमीशन जो है वो इंडियंस के लिए बनाया गया और इसमें सजेशंस एंड रिफॉर्म्स जो है वो ये इंट्रोड्यूस करेंगे, लेकिन इंडियंस की डिमांड्स को उन्होंने पूछा ही नहीं, इंडियंस क्या चाहते हैं ये तो पूछा ही नहीं। तो दैट्स व्हाई दिस वाज अ मेजर प्रॉब्लम दैट पीपल दे वांटेड दैट ऑल द मेंबर्स वर ब्रिटिशर्स, नो इंडियन मेंबर वाज इन दिस, सो हाउ दे कैन सजेस्ट और हाउ दे कैन रिफॉर्म द लॉज, उनको कैसे पता लगेगा कि इंडियंस क्या चाहते हैं, ठीक है। तो दिस वाज अ रीजन व्हाई साइमन कमीशन वाज अपोज्ड, और इसको कैसे अपोज किया गया, ब्लैक फ्लैग्स, ब्लैक कलर मतलब जो है वो एक तरह से शो करता है दैट वी आर नॉट हैप्पी, एंड उसके ऊपर क्या लिखा गया, साइमन गो बैक। तो दैट वाज अ बिगेस्ट इंसल्ट, और ये कमीशन इंडिया में आया लेकिन बिना किसी रिफॉर्म्स या बिना किसी सजेशंस के, दे वेंट बैक, वापस चले गए लंदन, और किसी भी तरह से कोई भी जो डिसीजंस हैं या एक्ट्स हैं या नए कॉन्स्टिट्यूशंस में क्या क्या चेंजेस होंगे वो बिना किसी चेंजेस के वापस चले गए। अल्टीमेटली साइमन कमीशन लोगों के लिए, इंडियंस के लिए तो ये सक्सेसफुल रहा, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए फेल हो गया, बिकॉज इसमें कोई भी इंडियन मेंबर नहीं था। तो दैट वॉज ऑल अबाउट दिस इवेंट, साइमन कमीशन, ठीक है। और जब अब लोगों को नए लॉज यानी कि जो नए लॉज बनने थे, है ना, तो इसमें अब ब्रिटिश गवर्नमेंट चाहती थी कि आगे 1928 के बाद अब क्या, किस तरह से लोगों को रोका जाए, क्योंकि अब एक तरह से लोगों की विक्ट्री थी। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट को ये लगा कि 1928 के बाद कौन सा ऐसा, जिसे हम कहते हैं कि मेथड अडॉप्ट किया जाए जिससे इंडियंस को कंट्रोल किया जाए, कैसे इंडियंस को कन्विंस किया जाए, किस तरह से इंडियंस को कन्विंस किया जाए, या फिर किस तरह से इंडियंस को अपने साथ सपोर्ट में लिया जाए, ताकि इंडियंस ब्रिटिश गवर्नमेंट की बात, या कांग्रेस पार्टी या मुस्लिम लीग उस टाइम पर मेजर रिप्रेजेंटेटिव थे, उनसे किस तरह से उनको कंपेल किया जाए, कन्विंस किया जाए कि वो ब्रिटिश गवर्नमेंट को सपोर्ट करें। तो अब उनका मानना था टू विन द सपोर्ट, वो लोगों का सपोर्ट जीतना चाहते थे। तो इसके लिए क्या किया, उस टाइम पीरियड में हमारी कंट्री में, जिस टाइम पीरियड में साइमन कमीशन था, हमारी कंट्री के वॉइसरॉय, जो सबसे इंपॉर्टेंट पोस्ट होती है, कौन थे, लॉर्ड इरविन, वॉइसरॉय लॉर्ड इरविन। 1928 के बाद वॉइसरॉय लॉर्ड इरविन जो थे, उन्होंने अक्टूबर 1929 में इंडियंस को इम्प्रेस करने के लिए, कांग्रेस पार्टी मुस्लिम लीग का सपोर्ट जीतने के लिए, और इंडियंस का ब्रिटिश गवर्नमेंट पे कॉन्फिडेंस जो है वो मेंटेन करने के लिए, उन्होंने क्या किया, इंडिया को एक डोमिनियन स्टेटस दिया, डोमिनियन स्टेटस। डोमिनियन स्टेटस का मतलब क्या होता है, दैट सेल्फ रूल
in the internal what the British rule at the external. इसका मतलब क्या है? जो प्रोविंस, प्रोविंस का मतलब क्या होता है उस टाइम पीरियड में? प्रोविंस मींस जैसे इंडिया इज डिवाइडेड इनटू नाउ इन स्टेट्स, एट दैट टाइम इंडिया वाज डिवाइडेड इनटू प्रोविंसेस. जैसे बंगाल प्रोविंस, बंगाल एक पूरा प्रोविंस था जिसमें उड़ीसा भी था, बिहार के कुछ एरियाज थे, दैट वाज अ प्रोविंस. डोमिनियन स्टेटस का मतलब होता है प्रोविंशियल लेवल के ऊपर इंडियंस को फ्रीडम दी जाएगी, लेकिन ओवरऑल पूरा कंट्रोल जो है वो किसका होगा? ब्रिटिश गवर्नमेंट. दैट विल बी कंट्रोल्ड बाय द लंडन और यू कैन से क्वीन. ठीक है, तो डोमिनियन स्टेटस, डोमिनियन का मतलब क्या होता है कि प्रोविंशियल लेवल के ऊपर इंडियंस विल बी गिवन फ्रीडम टू मेक लॉज. व्हाट एक्सटर्नल, एक्सटर्नल का मतलब होता है पूरी कंट्री, और कंट्री की फॉरेन पॉलिसीज में जो भी होगा दैट विल बी डिसाइडेड बाय द ब्रिटिश गवर्नमेंट. दैट वॉज अ वेग ऑफर. वेग ऑफर का मतलब क्या होता है? जस्ट ट्रैप, यानी कि इंडियंस को फंसाना. अब इंडियंस यानी कि लीडर्स, लीडर्स टाइम पीरियड में कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस और बहुत से कांग्रेस लीडर्स एंड मुस्लिम लीग. मुस्लिम लीग में कौन थे मेन? मोहम्मद अली जिन्ना. एट दैट टाइम दे सपोर्टेड ईच अदर. ठीक है, उनका ये मानना था कि डोमिनियन, दे वर नॉट सेटिस्फाइड विद द डोमिनियन स्टेटस. उनको डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए था. इनके जो व्यूज थे ये थे रेडिकल्स. रेडिकल्स का मतलब क्या होता है? सम ऑफ द लीडर्स फ्रॉम द कांग्रेस पार्टी, दे वॉन्टेड कंप्लीट इंडिपेंडेंस, पूर्ण स्वराज. ठीक है, तो अब नया जो एक कंसेप्ट आया डोमिनियन स्टेटस को लोगों ने अपोज किया, एंड दे वर नॉट इंटरेस्टेड इन डोमिनियन, एंड रैदर दे वॉन्टेड पूर्ण स्वराज. पूर्ण स्वराज का मतलब है कंप्लीट इंडिपेंडेंस. तो इसके लिए जब इंडियंस को डोमिनियन स्टेटस का जो है वो स्टेटस दिया, इंडिया को डोमिनियन का स्टेटस दिया गया, डोमिनियन दर्जा दिया गया, उस टाइम पीरियड में पंडित जवाहरलाल नेहरू, ही वाज द प्रेसिडेंट ऑफ आईएनसी, इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे. ठीक है, उन्होंने डिसाइड किया दैट दे विल, यू कैन से डिक्लेयर, सबसे पहले उन्होंने आईएनसी, आईएनसी का सेशन मतलब हर साल इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन होता था. तो जब 1929 में डोमिनियन स्टेटस मिला तो सेम ईयर में सेशन जो उन्होंने कॉल किया, इसको बोलते हैं लाहौर सेशन. बहुत फेमस है ये लाहौर सेशन 1929, लाहौर सेशन 1929. और अगर अक्टूबर में ये किया गया तो ये जो लाहौर सेशन जो है, ठीक है, लाहौर सेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू और कांग्रेस के बहुत से लीडर्स जो थे उन्होंने डिक्लेयर किया दैट दे वांटेड कंप्लीट इंडिपेंडेंस, कंप्लीट इंडिपेंडेंस. दे आर नॉट सेटिस्फाइड विद द डोमिनियन स्टेटस. उन्होंने ब्रिटिश गवर्नमेंट के सामने क्या शो किया कि वो डोमिनियन नहीं बल्कि पूर्ण स्वराज चाहते हैं. पूर्ण स्वराज मीन्स सेल्फ रूल, इंटरनल एज वेल एज एक्सटर्नल. अल्टीमेटली उन्होंने डायरेक्ट ब्रिटिश गवर्नमेंट को ये बोला कि वी डोंट वॉन्ट योर रूल. ठीक है, उसके बाद पूर्ण स्वराज, इसके अंडर क्या किया उन्होंने? कंप्लीट इंडिपेंडेंस मींस अब एक साल, यानी कि अब नेक्स्ट है अक्टूबर में हुआ लाहौर सेशन बुलाया गया, तो उन्होंने डिक्लेयर किया, यानी कि इस सेशन में उन्होंने क्या डिसाइड किया कि 26 जनवरी 1930 विल बी ऑब्जर्व्ड एज इंडिपेंडेंस. उन्होंने कहा कि ब्रिटिशर्स हमें इंडिपेंडेंस दे या ना दे, हम अपनी मर्जी से अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर करते हैं. और इसके लिए उन्होंने क्या किया, 26 जनवरी 1930 ऑब्जर्व्ड एज इंडिपेंडेंस डे. और इस दिन उन्होंने क्या किया, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रावी रिवर, रावी रिवर जो है वहां पे अपना ट्राई कलर फ्लैग जो है वो उसको होस्ट किया. ठीक है, और प्लेज, प्लेज बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी बुक में प्रॉपर प्लेज दिया गया है. ये प्लेज उस टाइम पर में कांग्रेस लीडर्स है, बहुत से लीडर्स जो फॉलोअर्स थे उन्होंने रावी रिवर जो है उसके बैंक यानी कि नियर द रावी रिवर दे टुक प्लेज, प्लेज लिया कि हम जब तक हमारी कंट्री को इंडिपेंडेंस नहीं मिलेगी तब तक हम अपनी कंट्री के लिए जो है वो हमेशा तैयार रहेंगे. एंड 26 जनवरी 1930 वॉज ऑब्जर्व्ड एज इंडिपेंडेंस डे. ये है लाहौर सेशन की इम्पोर्टेंस, और ये है 26 जनवरी की भी इम्पोर्टेंस, क्योंकि बाद में हमारी कंट्री का कॉन्स्टिट्यूशन 26 जनवरी को इम्प्लीमेंट किया. और हम इस डे को क्या सेलिब्रेट करते हैं, इंडिपेंडेंस तो हमें मिली 15 अगस्त,
लेकिन हम इस डेट को याद रखने के लिए हम रिपब्लिक डे सेलिब्रेट करते हैं 26 जनवरी 1930 उस डे को याद करने के लिए। ठीक है, तो अब इसमें लाहौर सेशन में जब कंप्लीट इंडिपेंडेंस का प्रपोजल लिया गया, 26 जनवरी 1930 इंडिपेंडेंस डे डिक्लेयर किया गया, तो अब जब ब्रिटिशर्स को इस पर्टिकुलर एक्टिविटीज या कांग्रेस पार्टी की जो भी एक्टिविटीज हैं, इन एक्टिविटीज जो हैं, ठीक है, इनको कर्ब करने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी दैट वाज रेडी। अब महात्मा गांधी जी और बहुत से लीडर्स जो हैं इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में, दे नीडेड और दे वांटेड वन मोर मूवमेंट एंड दस दे स्टार्टेड अ न्यू मूवमेंट। इसके लिए फिर हम नेक्स्ट करेंगे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, इसके बाद हम पढ़ेंगे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंस है 26 जनवरी। तो आज हमने बहुत से टॉपिक्स किए हैं, स्वराज पार्टी, लाहौर सेशन, देन डोमिनियन स्टेटस, फिर हमने पढ़ा इंपॉर्टेंस ऑफ 26 जनवरी इन द हिस्ट्री ऑफ आवर कंट्री एंड इवन सम ऑफ द इंपॉर्टेंट ईयर्स वी हैव आल्सो डिस्कस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। क्लियर, एनी डाउट? Now, next week, I will decide Salt March and Civil Disobedience Movement. Clear? Anji.